नीलेश रघुवंशी की चंद कविताएं। मुझे प्रेम चाहिए, मुझे प्रेम चाहिए, घनघोर बारिश सा, कड़कती धूप में घनी छाह सा, ठिठुरती ठंड में अलाव सा। प्रेम चाहिए मुझे, उगाए पौधों और लबालब नदियों सा, दूर तक फैली दूब, उस पर छाई ओस की बूंदों सा, काले बादलों में छिपा चांद, सूरज की पहली किरण सा। प्रेम चाहिए, खिला खिला लाल गुलाब सा, कुनमुनाती हंसी सा, अंधेरे में टिमटिमाती रोशनी सा। प्रेम चाहिए, अनजाना, अनचिन्हा, अनबोला सा, पहली नजर सा। प्रेम चाहिए मुझे, ऊबड़ खाबड़ रास्तों से मंजिल तक पहुंचाता। प्रेम चाहिए मुझे, मुझे प्रेम चाहिए, सारी दुनिया रहती हो जिसमें। प्रेम चाहिए मुझे। कविता दौड़ते दौड़ते प्यार। वो दौड़ रहा है, दिन ब दिन उसकी भागम भाग बढ़ती ही जा रही है। वो जितना दौड़ता जाता है, सड़कें उतनी लंबी होती जाती हैं। दिन ब दिन पसरती सड़कें खत्म होने का नाम ही नहीं लेती। मैं उसे प्यार करती हूँ और उसकी दौड़ से भयभीत होती हूँ। भय खाती हूँ उसकी दिनचर्या से, जिसमें कुछ पल भी नहीं उसके पास। कोसती हूँ बिना पेड़ और बिना छांव वाले चौराहों को, सड़क के किनारों को उकसाते हैं जो उसे और दौड़ने के लिए। थकान से उसकी थक जाते हैं कपड़े, पसर जाती है थकान उससे पहले बिस्तर में। नींद में उसकी गोल घुमावदार सड़कें, रास्ते जिसमें गुम होते हुए कसमसाती हैं हमारी दोपहरें उसकी थकी आंखों में। मैं उससे प्यार करती हूँ और प्यार करते करते शामिल हो गई दौड़ में। अब हम दोनों दौड़ रहे हैं, हम बैठे भी नहीं हैं और किसी के साथ खड़े भी नहीं हैं। हम तो बस दौड़ते जा रहे हैं। दौड़ते दौड़ते हमने हमारी ही इच्छाओं को मार डाला। हाय री दौड़, तूने दौड़ते दौड़ते भी हमें प्यार न करने दिया। मैं दौड़ से चिढ़ती हूँ, लेकिन उससे प्यार करती हूँ। थका हारा सांसारिक प्यार हमारा। कविता गुड लाइफ टिप्स। दाएं बाएं मुड़ता, कट मारता, गाड़ियों को पीछे धकेलता, सबसे आगे पहुंचने की जुगत में केलों से भरा ये नन्हा सा लोडिंग ऑटो करना क्या चाहता है? बड़ा होकर मैं ट्रक बनूंगा। बेतरतीब ट्रैफिक में ऑटो पर लिखी ये पंक्ति बिन मौसम कर रही है बारिश सपनों की। ऑटो को आसमान में उछालने को जी चाहता है। सारी अलाओं बलाओं को परे धकेलते ऑटो की इस धमाचौकड़ी में केलों की खुशी देखते ही बनती है। कितने अच्छे लगते हैं झुंड में केले। वे एक दूसरे से इतने जुड़े रहते हैं कि उन्हें देखकर याद आ जाती है अपनों की। बिना किसी आवाज के महकने और पकने लगता है मन। ट्रैफिक जाम और लोडिंग ऑटो के बीच झुकती हूँ एक बच्चे की जिद के आगे। देखती हूँ केलों की ओर, अटकती हूँ अखबार के गुड लाइफ ट्राई दिस कॉलम पर। केलों को अलग करके रखें, जुड़े हुए केले जल्दी पककर गलने लगते हैं। तो अब क्या केले भी एक साथ न रह सकेंगे? सहम कर दुबक रहा है ऑटो मेरे भीतर। वो तो बड़ा होकर ट्रक बनेगा ना। दो क्रेनों के बीच फंस गया है लोडिंग ऑटो। कितना जानलेवा होता जा रहा है जीवन। तिस पर मन है कि सपने देखना नहीं छोड़ता। कविता इतनी शरारत। कुछ दिन बाद तुम पूरे 6 महीने के हो जाओगे। तुम्हारा नाक नक्श, चेहरा मोहरा, जाने कितनी शक्लें उभरती हैं। एकदम चमकदार होना चाहिए तुम्हें। पहले तुम धीरे से फड़कते थे, अब एकदम जोर से हिलते हो। पेट पर हाथ रखती हूं, पकड़ ही लूंगी अब की, लेकिन हर बार जगह बदल लेते हो। अभी से इतनी शरारत? आखिर
जा किसके ऊपर रहे हो तुम? कविता टेलीफोन पर पिता की आवाज। टेलीफोन पर थरथराती है पिता की आवाज, दिए की लौ की तरह कांपती सी, दूर से आती हुई छिपाए बेचैनी और दुख। टेलीफोन के तार से गुजरती हुई, कोसती खींचती इस आधुनिक उपकरण पर, तारों की तरह टिमटिमाती, टूटती, जुड़ती सी आवाज। कितना सुखद पिता को सुनना टेलीफोन पर। पहले पहल कैसे पकड़ा होगा पिता ने टेलीफोन। कड़कती बिजली सी पिता की आवाज, कैसी सहमी सहमी सी टेलीफोन पर। बनते बिगड़ते बुलबुलों की तरह आवाज पिता की भर्राई हुई। पकड़े रहे होंगे टेलीफोन देर तक, अपने ही बच्चों से दूर से बातें करते पिता। कविता आधी जगह। जब भी पेड़ को देखती हूं, आधा देखती हूं, आधा तुम्हें देखने के लिए छोड़ती हूं। हर जगह को आधा खाली रखती हूं, सिरहाने को भी आधा छोड़ती हूं तुम्हारे लिए। कभी भी नदी को पूरा पार नहीं कर पाती, आधा पार जो छोड़ती हूं तुम्हारे लिए। कमल के पत्ते पर पानी कांपता है, चांद कांपता है जैसे राहु के डर से, बसंत के डर से कांपता है जैसे पतझड़। मैं कांपती हूं आधेपन से, आधे चांद से, जल से भरे आधे लोटे से, कांपती हूं तुम्हारे आधे प्यार से। कविता शहर। कैसी धूल भरी निर्जनता छाई हुई है चारों ओर। शहर मरते कैसे हैं? धमाकों के साथ नहीं मरते, बर्दाश्त की हद पार करने और समझदार चुप्पी से मरते हैं शहर। कविता बिना टिकट यात्रा करती लड़की। बिना टिकट यात्रा करती लड़की, होते हुए सबके साथ भी सबसे बचाती है अपने को। किसी से भी आंखें नहीं मिलाती। बिना टिकट यात्रा करती लड़की छिपाती है अपनी घबराहट, जेब में हाथ डाल चुपचाप टटोलती है रुपए। टिकट चेकर को देखकर मुस्कुराती है। पास आता है टिकट चेकर तो खिड़की से बाहर झांकने लगती है। बिना टिकट यात्रा करती लड़की राहत की सांस लेती है। बिना टिकट यात्रा करती लड़की। पेड़, पहाड़ और आसमान भी तो हैं उसी की तरह बिना टिकट ही यात्रा करती हैं सारी चिड़ियाएं आसमान में। 25 रुपए का टिकट लो इस महंगाई और बेरोजगारी के दिनों में, अखरता है कितना। इन 25 रुपयों में ले जा सकती है फल पिता के लिए, खरीद सकती है एक जरूरी किताब अपनी छोटी बहन के लिए। बोगी में बैठे लोग बतियाते हैं, चेहरा बता देता है साहब कौन चल रहा है बिना टिकट। मन ही मन हंसती है और हंसी को छिपाती है। बिना टिकट यात्रा करती लड़की पकड़े जाने की आशंका से अंदर ही अंदर सिहर जाती है। बिना टिकट यात्रा करती लड़की। कविता ओ महंगी किताबों तुम थोड़ी सस्ती हो जाओ। प्रकाशकों कम करो किताबों के दाम। किताबें नहीं हैं महंगी शराब। पालो अपने अंदर इच्छा। दौड़ पड़े बच्चे किताबों के पीछे, दौड़ते हैं जैसे तितली पकड़ने को। मैं रखना चाहती हूं किताब को उतने ही पास जितने नजदीक रहते हैं मेरे सपने। किताबों तुम साथ रहो हमारी अधूरी इच्छाओं के, कहीं सिक्कों के जाल में गुम न हो जाए इच्छाओं का अकेलापन। मैं उपहार में देना चाहती हूँ किताबें उन्हें जो होते होते मेरे छिप गए लुका छिपी के खेल में। उन्हें भी एक किताब जो हो नहीं सके मेरे कभी। 22 बरस की इस जिंदगी में लिख नहीं सकी एक किताब पर भी अपना नाम। ओ महंगी किताबों तुम थोड़ी सस्ती हो जाओ। मैं उतरना चाहती हूँ तुम्हारी इस रहस्यमयी दुनिया में।